सर्दी आ रखी है, धुंध निकल रखी है, कपड़े सूख नहीं रहे तो क्यों परेशान हो रहे हो। आओ SLG टोइंग नांगलोई पे, आपको मशीन देंगे मात्र 7,490 की। 15,990 MRP है, उस पर 50% डिस्काउंट कर रखा है 7,490 रुपए में। 5 स्टार रेटिंग में लुक है, चारों व्हीलें आगे पीछे करने के लिए। घर ले जाओ, क्यों परेशान हो रहे हो। SLG इलेक्ट्रॉनिक्स में मात्र 7,490 रुपए में वॉशिंग मशीन। 7 किलो मशीन है, लुक वाइज अच्छी है, 2 साल की कंप्लीट वारंटी है, 5 साल मोटर की वारंटी है। आओ ले जाओ, 5 स्टार रेटिंग अंदर है। SLG इलेक्ट्रॉनिक्स नांगलोई। आपको नीचे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पे संपर्क करना है। आओ विजिट करो और आओ ले जाओ।